उसको तो बोला ही नहीं यार। मतलब ये कि हम जो कह रहे थे वो सब झूठ था। हमने कहा मैडम अभी बच्ची हैं, तो कहा बच्ची नहीं समझो ना, ये बोलिए मैं सबकी चच्ची हूं। तो अब हम क्या करें, चच्चा खुद कह रही है, तुम तो अब बुरा क्यों मानोगे भाई, तुम्हारी तो निकल पड़ी, हम रह गए कद्दू में यार, हमारा क्या है, सब चच्चाओं का ही लूट पीट के हो गया, हम तो बच्चे ऐसे ही रह गए, झटकार के निकाल दिए हम चच्चा ऐसे, मान लो ये भी चच्चा दाखिल खड़े हुए, हमारा क्या नहीं है। चलो भाई सुनना भी तो पड़ेगी, चचा तो चचा है। अभी जब तुमने कहा मैं बड़ी हूं, तो मैं एक गीत के दो बोल पुराने गीत के हमारे छोटे भाई ने गुनगुनाए, मैं पढ़ूंगा तो मुकाबला ही। तो सुनिएगा, ओ सावन के झूलों ने मुझको बुलाया, हेलो हेलो, सावन के झूलों ने मुझको बुलाया, सावन के झूलों ने मुझको बुलाया, मैं परदेसी घर वापस आया, सावन के झूलों ने मुझको बुलाया, मैं परदेसी घर वापस आया। और मैडम ये कैसी अनोखी ये प्रेम कहानी। और रोकिएगा, अब मैं मुकाबला शुरू कर रहा हूं। ना गीत है भाई, ना गीत है, ये तो गीत के दो बोल पड़े, गीत है भाई। मोहम्मद रफी साहब ने गीत भी गाए, गाने भी गाए। मोहम्मद रफी ने मदीने में अजान दी है, नहीं समझे, देखिए इसमें अगर माना जाए तो ये अच्छी बात है, उसमें गलत बोल हो गए, सावन के झूलों ने मुझको बुलाया, मैं परदेसी घर वापस आया, वो गंदे बोल थे, अब ये साफ सुथरे बोल हैं जो इन्हें झेलना पड़ेंगे। ये एक एक शेर के मुकाबले में बताओ क्या होता है, अच्छा एक एक शेर का मुकाबला निकालो, कोई अपना पेज निकालिए। नहीं है तुम्हारे पास, जो हमारी कैसेट का मैटर है उसकी फरमाइश आई, हमें तो लूट लिया मिलके हुस्न वालों ने, अब इनके पास है ही नहीं, क्या करें। हाँ लेकिन शोलाए हुस्न की गर्मी से पिघल जाओगे, वाह, शोलाए हुस्न की गर्मी से पिघल जाओगे, और तुम मुझे हाथ लगाओगे तो जल जाओगे। लेकिन शोलाए हुस्न की गर्मी से पिघल जाओगे और तुम मुझे हाथ लगाओगे तो जल जाओगे जाओगे। अजीब बात करते हो सदा साथ निभाने की, किसी मौसम की तरह तुम भी बदल जाओगे। माना जो भी तुम्हें देखे वही
मस्ताना बने जो एक बार नजर डाले वही दीवाना बने। तेरी भीगी हुई जुल्फों की कसम तू जहां पाल ली चोले वही मैं खाना बने। पूछो के किसने लूटा है। एक आध कते कते भी बोलती जाए मैडम, बिना उसके ही बोलती जाए तहत में मुझसे इसी को मुकाबला कहते हैं कि शेर का। ठीक ठीक बिल्कुल। अब आप लोग बोल रहे थे तो इसलिए बैठी हुई थी। क्यों नहीं लेते और पत्थर की इबादत से तुम्हें कुछ ना मिलेगा क्योंकि तुम मुझको कलेजे से लगा क्यों नहीं लेते। इससे तो शोहरत और गुरबत को तरसी जाएगी, मुझसे जो रूठे तो मोहब्बत को तरस जाओगे। जीते जी तुम्हारा भाई बैंजो का पीस ना दे मेरे गले पे। जीते जी तुम्हारा हर नखरा उठाया है, मैं ना रहा तो चेहरे की रंगत को तरस जाओगे। आके दिल में आके तुम करवट भी बदल जाओगी। माना के दिल में आके तुम करवट भी बदल जाओगी, गिरते गिरते ये भी माना के तुम संभल जाओगी। लेकिन मैडम ए तुम्हें हाथ भी तुम्हें मैं हाथ भी लगाऊं कैसे। मैंने हाथ लगा दिया तो मैडम तुम हाथ लगाते ही उछल जाओगी। बोलो। लेकिन मगरूर हो गया है वो फिरौन की तरह। मगरूर हो गया है वो फिरौन की तरह, और काफी यही है तेरी तबाही के वास्ते। और दरिया में डूब जाएगा एक दिन तेरा गुरूर, बस लाश ही बचेगी गवाही के वास्ते। हेलो, मान लीजिए लाश ही बचेगी गवाही के वास्ते। मतला कहो मतला।
लाश ही बचेगी गवाही के वास्ते। लेकिन एक शेर और याद आया, माना के मेरा जाम है सुराही के वास्ते, माना के मेरा जाम है सुराही के वास्ते। सच्चाई है, सच है, सच्चाई है, बिल्कुल सच्चाई। सुराही से लौट कर ही तो जाम होता है। माना के मेरा जाम है सुराही के वास्ते, तुमने मुझे चुन लिया है कमाई के वास्ते। माना के मेरा जाम है सुराही के वास्ते, तुमने मुझे चुन लिया है एक कमाई के वास्ते। मैंने तो मैडम सारी रकम तुम्हारे हाथ में दी थी, तुमने तो सब खर्च कर दी दवाई के वास्ते। लेकिन नजर के अंधे नजारों की बात करते हैं, नजर के अंधे नजारों की बात करते हैं, और खिजा में रहकर बहारों की बात करते हैं। और जरा इन कम अकलों को कोई राह बतलाए, अंधेरी रात में तारों की बात करते हैं। माना के दिन रात हम नजारों की बात करते हैं, माना के ये सितारों की बात करती है, माना और ये भी माना के एक दो तीन शारों की बात करती है। अभी तो छोटी है, थोड़ी और बड़ी हो जाए ये पगली है, अभी से शादी के छुआरों की बात करती है। लेकिन करे ना हौसला पेट की। करे ना हौसला मुझको कोई मिटाने का, इधर देखो कपाल साहब बोलिए। करे ना हौसला मुझको कोई मिटाने का, और जहां चाहूं रुख मोड़ दूं मैं छुआरों का। जमाने का, और तुम क्या सोच कर आए हो महफिल में मेरी, हौसला रखती हूँ तूफान। लीजिए एक शेर पेश कर रहा हूँ, उसके बाद में मतला शुरू करो। मतला अभी से शुरू कर दे रहा हूँ, ठीक? हाँ बिल्कुल। तो हमें तो लूट लिया मिलके हुस्न वालों ने, हमें तो लूट लिया मिलके हुस्न वालों ने, काले काले बालों ने, गोरे